أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون هو الذي أرسل رسوله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وَهْلُلْ اُقْدَةً مِنْ لِسَانِ يَفْقَهُ قَوْلِ Respected viewers and listeners, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. جو آیات میں نے شروع میں پڑھی ہیں, یہ سورہ الصف chapter 61 verse number 8 and 9 ہے. اگر آپ ان آیات کا کانٹیکسٹ پڑھیں, پس منظر پڑھیں, تو یہ بنی اسرائیل یہودیوں پر اتری ہے. اللہ پاک کیا فرماتے ہیں, یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم, اور یہ یہودی چاہتے ہیں, یہ بنی اسرائیل والے چاہتے ہیں کہ یہ اپنی منہ کی پھونکوں سے اللہ کے چراغ کو بجھا دیں, اللہ کے نور کو بجھا دیں, جو یہ آج کرتے ہیں. اور آپ کو پتہ ہے کس طرح یہ میڈیا کے ذریعہ کر رہے ہیں, اور کتنے سالوں سے جھوٹ اور تقسیم, امت عیسیٰ کو تقسیم کیا, امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تقسیم کیا, یہ اپنے الفاظ سے, اپنے زبانوں سے کلام کو بدلا, کس طرح جھوٹ بولے سب جانتے ہیں. تو پھر اللہ پاک کیا فرماتے ہیں کہ یہ اپنے منہ کی پھونکوں سے اللہ کے چراغ کو بجھانا چاہتے ہیں. یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نوره ولو کرہ الکافرون, اور اللہ پاک ایسا ہونے نہیں دیں گے, بے شک یہ کافروں کو کتنا ناگوار گزرے, کتنی تکلیف ہو, کتنا ڈیٹیسٹ کریں گے لوگ, نہیں ہوگا. هو الذی ورس نمبر 9, هو الذی ارسل رسوله بالہدا ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ ولو کرہ المشرکون, وہ اللہ ہے جو اپنے نبیوں کو ہدایت کے ساتھ بھیجتا ہے, ایک سچے دین کے ساتھ بھیجتا ہے, تاکہ وہ دین تمام ادیان پہ غالب ہو جائے, بے شک مشرکوں کا کتنا ناگوار گزرے. اور ایک جگہ اللہ پاک فرماتے ہیں, وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا, اور اللہ اس چیز کو وٹنس کریں گے کہ یہ ہو کے رہے گا. آج کا جو ٹاپک ہے, 25th to 26th رمضان 2021, بیت المقدس جسے فورٹیفائیڈ یہودیوں نے کر دیا, اور ویڈیوز بھی اب عام سامنے آنا شروع ہو گئی ہیں. میں نے اکثر اپنی ویڈیوز میں یہ بات پہلے بھی کہی تھی کہ سب سے پہلے جب کلونیلزم کا رول چل رہا تھا تو اس ٹائم ہوا تھا پیکس بریٹانیکا. برطانیہ نے ہر جگہ اپنے جو ہے نا معاملات طے کر لیے تھے. اس کے بعد آہستہ آہستہ یہ کنورٹ ہوا پیکس امریکانا میں, جو امریکہ سول سپریم پاور آن ارتھ بنا پھرتا تھا, وہ آج ختم. ایک کرونا وائرس کہہ لیں یا کسی چیز سے بھی کہہ لیں, بایولوجیکل ویپن کہہ لیں یا جو مرضی کہہ لیں, اللہ کی لاٹھی کہہ لیں, اب وہ والی سکت نہیں رہی. آپ کی جو ملٹری اکوپمنٹس ہوتے ہیں یا آپ کی ٹیکنالوجیکل سٹف ہوتا ہے, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا جب انسان اندر سے کھوکھلا ہو جائے. تو پھر جتنا مرضی شور مچاؤ, تھوتے چنا باجے گھنا, جتنا مرضی شور مچاؤ, جب چیز اندر سے ہولو ہو جائے تو وہ آواز زیادہ دیتی ہے لیکن سکت نہیں ہوتی. تو آپ نوٹ کریں کہ جب یہ ڈونلڈ ٹرمپ سے یروشلم کو دارالخلافہ بنایا گیا اسرائیل کا, اس کے بعد اس شخص کی ضرورت نہیں تھی, اس شخص کی کوئی ضرورت نہیں تھی یہودیوں یہودی لابیسٹ کے لیے. انہوں نے فوری طور پہ اس کو تو نکالا. اب جو ہے معاملہ وہ یہ ہے کہ جو مین چیز تھی, جو بون میرو تھا, گودا تھا نا ہڈی کا, وہ لے لیا ہے اسرائیل یہودیوں نے, جو یروشلم تھا, جو ان کی مین پروفیسیز تھیں کہ جب دجال آئے گا تو یہ معاملات ہمارے پاس ہاتھ میں ہوں گے, موجود ہوں گے, جو کرسی ہے رانی کے تخت کے نیچے, جو تھرون آف ڈیوڈ ہے, سوری پتھر جو ہے تھرون ہے, اب اس کو لانا ہے. کس طرح یہ کریں گے اللہ عالم, برٹش پارلیمنٹ, بریکسٹ ہو رہا ہے, بڑے بڑے معاملات انٹر کنیکٹڈ ہیں, کوئی تو وجوہات ہے, کہیں سے کمزوری لا کے وہ تختہ داؤد بھی لے جائیں گے واپس. جب یہ ہوگا
और जाहिर सी बात है कि बैतुल मक्तस जो है, जो पूरी फोर्टिफिकेशन है, कंपाउंड है, उसको भी उन्होंने लेना है। ये मैं बैतुल मक्दस के बारे में पहले मैं आपको बता दूं, ये असल में पूरा एक कंपाउंड है, बीच में कुब्बतुल सखरा है जिसको डूम ऑफ द रॉक कहते हैं, जहां नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पर गए। वो जो बीच का एरिया है उसके अंदर जो मरवान इब्ने वलीद थे, शायद बनी उमैया के खलीफा, उन्होंने उसके ऊपर ये जो चट्टान है ये डूम प्रोड्यूस कर दिया या क्रिएट कर दिया। ये असल में वहां पर एक हिस्सा था जहां से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पर गए, ये उसकी निशानी थी। तो उधर ये हो गया सारा। अब फोर्टिफिकेशन राइट साइड पर अगर आप देखें तो एक एक सीमेंटेड कलर की मस्जिद है या ग्रे कलर की मस्जिद है, वो मस्जिद अल अक्सा का मिंबर है या कह रहे वहां पे मेहराब है। वहां से ये सारा कंपाउंड बढ़ के आगे लेफ्ट साइड पे हैकले सुलेमानिया, सुलेमान अलैहि सलाम का जो टेंपल था उससे जुड़ता है, और ये पूरा सिलसिला एक पहाड़ है माउंट जायन, या जिसको आप कहते हैं टेंपल माउंट, वहां पर ये सारा मामला है। इसको इन्होंने पकड़ के अब कब्जा करना है, और ये आपकी नहीं है, ये बहुत देर की बातें चल रही हैं। अब उनको पता है ये राइट टाइम है, अल्लाह ताला ऐसा ना करें, लेकिन जो है ना फ्यूचर इवेंट्स कास्ट देयर शैडोज बिफोर एंड दे आर कास्टिंग शैडोज लॉन्ग टाइम बिफोर, बट मुस्लिम्स आर एस्लीप, हम सो रहे हैं, और ये सब बहुत देर का चल रहा है। लेकिन एनीवेज अल्लाह का शुक्र है कम से कम इतनी फोरसाइटेडनेस तो है, या हम लोग देख तो सकते हैं कि क्या हो रहा है, क्या मामला हो रहा है, तेल की धार किधर जा रही है, करंट्स कहाँ पे फ्लो कर रहे हैं, ये टाइड्स और वेव्स कहाँ जा रही हैं, कहाँ नीचे हो रही हैं, कहाँ ऊपर हो रही हैं, ये सारे मामला पता चल रहे हैं। एक चीज मैंने लर्न की थी टाइड्स के बारे में, देखें जब समंदर में टाइड उठती है ना और एक जगह कम होती है, तो उसका मतलब है दूसरी जगह पर वो टाइड उठ रही है। अल्लाह पाक का क्या फार्मूला है या प्रिंसिपल्स, फिजिकल लॉज ऑफ नेचर हैं, कि अगर आप समझ रहे हैं ना कि सारे मामला ठंडे पड़े हैं, टाइड कोई है नहीं, तो समझें ये आपके लिए खतरे की घंटी है, क्योंकि टाइड दूसरी तरफ उछल रही है और फिर वो एकदम से आपके ऊपर आके गिरेगी, और आप समझ रहे सब कुछ अमन है, कुछ भी नहीं हो रहा, वो एकदम आपके ऊपर सारी टाइड आ जाएगी। अगर एक जगह से टाइड ज्यादा है दूसरी तरफ से कम है, ये उसकी निशानी है। तो आयत थी कि बेशक काफिरों को कितना बुरा लगे, बेशक कि सबको कितना नागवार गुजरे, क्या कि अल्लाह पाक ये करके रहेंगे। और ये मैंने आयात क्यों कोट की, क्योंकि ये खास तौर पे ईसा अलैहिस्सलाम के आने पर है, खसूसन सूरह सफ की आयत नंबर 9। पहले अल्लाह ने फरमाया कि यहूदी अपने मुंह से अल्लाह के चिराग को बुझाना चाहते हैं, जो उन्होंने किया बनी इसराइल, ईसा अलैहिस्सलाम को मारने की कोशिश की, हक को छुपाने की कोशिश की, अल्लाह का सारा नूर है, अल्लाह की हदायत है, तो अल्लाह पाक ने कहा कि ये होना नहीं है। और फिर अल्लाह ने अगली आयत में फरमा दिया कि इस्लाम पूरे अध्यान पे गालिब होके रहेगा, और जाहिर सी बात है कि वो गालिब होगा जब ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम और इमाम महदी अलैहिस्सलाम आएंगे, और फिर उनकी जो सरपरस्ती पे सारे मामलात होंगे, आखिरी जंग जिसको आर्मगेडन, जिसके बारे में अभी मैं आता हूं, जो मैंने हदीस अबू दाऊद की किताब से कोट करनी है, जो आज असल में मेन टॉपिक है, उस पर मैं आऊंगा। और टॉपिक भी मैं बता दूं कि टॉपिक यही है कि थर्ड टेंपल एंड राइज ऑफ इज़राइल जूस एंड अराइवल ऑफ मसीहा दज्जाल, कि दज्जाल का जो अराइव है, अराइवल है, वो कैसे होना है और उसके मामलात कहाँ की तरफ जा रहे हैं। और जहन में मेरे क्यों आया, जब मैंने ये हालात देखे बैतुल मक़दस के और ख़ासतौर पर खसूस रमदान के महीने में, तो इससे मुझे एकदम से एक इंट्यूशन क्रिएट हुई है कि ये कुछ ना कुछ अब ये करेंगे, क्योंकि यरूशलम भी हासिल हो गया, पैक्स अमेरिकाना भी गया, अब पैक्स जुडियक का दौर है, थर्ड टेंपल का दौर है, उन्होंने सारे मामला पंजे, शाहीन ने अपने पंजे हर जगह जकड़े हुए हैं, दबाच लिए, दबो लिए हैं, जैसा इलामा इकबाल ने कहा था कि ई बनू की फितरत चला के यहूद, ये बैंक का जो है निज़ाम ये तो यहूद के पास है, यहूदियों की फितरत चला के उनकी डीप फिगमेंट्स हैं। और फिर आगे फरमाया कि फ्रंग की रगे जहाँ पंजा यहूद में है, और ये जो फ्रैंक्स हैं ये तो क्लॉज के अंदर फंस गए हुए यहूदियों के, ये फ्रेंकिश एम्पायर, आज ये सारे आप कह लें रोमन्स हैं या आप कह लें यूरोपियंस हैं, उनके पंजे में फंस चुके हुए हैं। और जब शाहीन के पंजे में शिकार आ जाता है तो वो फिर तरस नहीं खाता, वो नहीं छोड़ता, और वो शिकार कन्वर्ट हो गया है दूसरी तरफ, हमारी तरफ। तो
ये तो होगा। अब क्वेश्चन ये है कि हम लोगों के पास कितनी रियलाइजेशन है, हम मुसलमानों को कितना इलम हो रहा है कि दुनिया में क्या हो रहा है। कोरोना वायरस तो है, ये भी एक डायवर्जन है, अल्लाह की आजमाइश कह लें या उनका एक जाल कह लें, ये सब चीज़ें हैं ताकि इंसान की डायवर्जन मजीद पस्त होती जाए, पस्त होती जाए। लेकिन जाहिर सी बात है कि अल्लाह पाक भी जो है प्लानर है, द बेस्ट प्लॉटर्स, प्लॉटर जो है वो अल्लाह की ज़ात है। लेकिन जाहिर सी बात है कि फिर सज़ा भी पड़ती है, जब कौम पूरी की पूरी कौम सो रही हो तो फिर लाठी तो पड़ती है। फलम्मा नसु मा जुक्र बिही फतहना अलैहिम अबवाब कुल्ली शय। अल्लाह पाक सूरत अल अनआम में फरमाते हैं, चैप्टर 6 वर्स 44-45 में, कि जब इंसान फलम्मा नसु मा भूल जाता है हमारे अहकामात, जुक्र बिही यह जिक्र यह कुरान यह अहकामात जब भूल जाता है, तो हम क्या करते हैं, इनके लिए तमाम अशिया के दरवाजे खोल देते हैं। जाओ खाओ पियो एंजॉय करो। याद रखिएगा, अगर अय्याशी और यानी और नेमतें खुल जाएं और आप अल्लाह के अहकामात पर ना चल रहे हो तो ये अजाब की घंटी है, ये ब्लेसिंग्स नहीं है। जो हमारे जहन में एक फॉल्स डायलमा क्रिएट हो चुका है कि लो जी अल्लाह पाक हमसे बहुत प्यार करते हैं, हम सब कुछ के पास, हम लोग अल्लाह के अहकामात भी फॉलो नहीं करते, अल्लाह हमें सब नेमतों से नवाजता है, ये आपकी भूल। अक्सर लोग मुझे कह मिलते ना ऐसी बात करते हैं, देखो जी असी तो गुनहगार है, सारा कुछ हम बुरे काम करते हैं, लेकिन अल्लाह की बड़ी बरकत है हमारे, अभी भी हम हमारे ऊपर बहुत बरकतें हैं। बस वही ना, अपना ही जहन के अंदर एक ढांचा क्रिएट किया हुआ है जन्नत का, ढांचा क्रिएट किया हुआ है कॉम्प्लेसेंसी का, सेल्फ सेटिस्फैक्शन का, सेल्फ एविडेंट का, अपना ही ढांचा है, अपना ही स्केच है, अपना ही ब्लू प्रिंट है, उसमें जी रहे हैं, उसमें मर रहे हैं, उसमें जी रहे हैं। असल जो वे ऑफ लाइफ दिया था कुरान और सुन्नत ने, उसको तो चलो, उसको तो फॉलो करो। अल्लाह क्या फरमाते हैं, फलम्मा नसुमा ज़िक्र बिही फतहना अलैहिम अबवाब कुल्ली शै हत्ता इदा फरिहु बिमा उतू अख़ज़नाहुम बग़तन फ़इदा हुम मुब्लिसून फ़क़ुत्तिअ दाबिरुल क़ौमि अल्लज़ीना ज़लमू वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ये है सूरत अल अनआम चैप्टर 6 वर्स 44-45। अल्लाह फरमाते जब इंसान हमारे अहकामात भूल जाते हैं तो हम उनके लिए तमाम अशिया के दरवाजे खोल देते हैं और फिर हम सडनली उनको पकड़ते हैं, कहां जा रहे हो, अब अपने हिसाब किताब दो। फिर हम उनको ऐसे काटते हैं कि उनका जो लास्ट रेमनेंट होता है, जो टुकड़ा भी बचा बचाया तारीख में होता है, उसको भी नहीं हम बख्शते। और फिर नेक लोग हाथ उठाते हैं, कहते हैं अल्लाह तेरा शुक्र तूने इन लोगों को खत्म कर दिया। क्या ये पोजीशन क्रिएट करनी है अपनी? या सूरह हशर का जो मामला है, अल्लाह पाक फरमाते हैं कि इंसान जब हमें भूल जाता है, हम उसको उसका अपना आप भुला देते हैं, उसका सेल्फ कॉन्शियस कॉन्शियंस उसका भूल जाता है, उसको पता नहीं क्या हैवानों की तरह ट्रीट करेगा लोगों को, खुद भी हैवान बन जाएगा। और यह आज हो रहा है यूरोप के अंदर, देख ले यूरोप के अंदर इंसान इस लेवल पर पहुंच गया, उसको पता ही नहीं कि मैं इंसान हूं, मेरी को मॉरल वैल्यूज हैं। वो माँ के साथ भी जिना कर रहा है, अपनी बहन के साथ भी जिना कर रहा है, वो अपनी बेटी के साथ भी जिना कर रहा है, वो होमोसेक्सुअल भी है, वो गे भी है, वो लेस्बियंस भी है ही कोई नहीं, मॉरल वैल्यूज खत्म। जाहिर है कुत्ता कुत्ते को ये नहीं पहचान के वो जो है वो जो जिसके साथ वो जानवरों के अंदर इंसेस्ट शुरू से चल रहा है। तो अल्लाह पाक ने इंसान के अंदर ये क्यों डाला, ताकि बताया कि तेरे अंदर एक ऐसी मॉरल वैल्यू है जो उनमें नहीं है, और जब उन मॉरल वैल्यूज को निकाल दिया जाए तो फिर फर्क क्या है, बताए ना, हमें भी बताए क्या फर्क है। तो इसलिए अल्लाह पाक कहते हैं मैं तुम्हें तुम्हारा आप भुला दूंगा और तुम सिमर करोगे, तुम अपने ही सूप में सिमर करोगे, तुम खुश नहीं रहोगे, तुम्हारा जमीर तुम्हें कंटिन्यूसली मलामत करता रहेगा। तो ये असल में पॉइंट था कि ये आयात मैंने इस कॉन्टेक्स्ट में इसलिए पेश की क्योंकि एक तो ईसा अलैहिस्सलाम की एडवेंट, दज्जाल का अराइवल इसके कॉन्टेक्स्ट के साथ जुड़ता है। तो आज जब मैं मामला देख रहा हूं तो उस पर मुझे यही चीज हुआ कि अब यहूदियों का लगता है कि वो जो वक्त था जो उन्होंने एक स्नेक बनाया था, जो उन्होंने सारे मामला और अरबों को जिसे वो खोखला कर रहे हैं इस टाइम, ये सारे मामला ले लू के उन्होंने कल्मिनेटिंग पॉइंट पर जाना है। और वो वही पॉइंट है कि थर्ड टेंपल का क्रिएशन हो जाएगा, जाहिर है मस्जिद अक्सा पे कोई ना कोई तो राइट्स होंगे, देखेंगे मुसलमानों का ईमान कितना रह गया है, कुछ शर्म गैरत नाम की चीज़ है इन लोगों में कि नहीं है, नहीं होगी तो बस ठीक है फिर वो अपना काम कंटिन्यू करेंगे।
और वो करते करते ये सारे मामले थे, और हिकमत के जो फिलासफर्स हैं वो आके दरस देंगे, करते हैं गुलामों को गुलामी पे रजामंद और ताबीर मसाइल को बनाते हैं बहाना। क्यों? इनका मसलक ही यही है कि नाकिस है किताब के सिखाती नहीं मोमिन को गुलामी की तारीख। बदल दो किताबों को, कुरान को बदल दो, इसके अंदर कोई गुलामी की तारीख मौजूद नहीं है, मनहज गुलामी है ही नहीं, स्लेविश एक्ट ही नहीं है, तो क्या करें? कुरान में फ्लॉज है, इनमें फ्लॉ निकालो, कुरान ठीक नहीं है, कुरान के ये हिस्से निकालो। भाई कुरान तो गुलाम बनाता ही नहीं, कुरान तो हमेशा ही खड़ा रहता है अकड़ में, ये असल में उनका दावा। और ये बात दुरुस्त है, कुरान में अकड़ है, अल्लाह का कलाम है, और मुसलमानों के अंदर हक के अंदर अकड़ होती है, सख्ती होती है, लेकिन वो उस चीज को कैसे बर्दाश्त करेंगे? तो फिर क्या करो, तावील मसाइल को बनाओ बहाना, हर चीज का बहाना बनाओ कि भाई नहीं ऐसे नहीं था, ऐसे नहीं था, हिकमत थी तो इसलिए मस्जिद अक्सा चला गया, बेहतर है, अल्लाह से दुआ करते हैं। एक मुसलमानों की जमात है, मैं इनका नाम नहीं लेना चाहता, उनके उनको कोई भी ईवल देखते हैं, कोई भी ऐसी चीज कहते हैं दुआ करो अल्लाह ताला से, हर चीज पर अल्लाह दुआ करो, खुद अय्याशियों में लगे अल्लाह से दुआ करो अल्लाह इनको हदायत दे, अल्लाह से दुआ करो अल्लाह इनको हदायत दे। और तुम्हारा क्या काम है दुनिया में आने का? अगर हदायत तो दुआओं से काम हो जाता। बताओ, नबी ने फरमाया नहीं कि ऊंट को बांधो और अल्लाह पे तवक्कल करो? अगर दुआओं से काम होता तो फिर क्या है कि जिहाद हुए पास्ट में, क्या है कि गज़वा अहद हुई, बदर हुई, बताओ किस लिए हुई थी वो सारी चीजें? ये असल में जहन बनाया जाता है, ये ऐसा जहन बनाओ कि इंसान जो भी करे मीठा मीठा बन के रहे, बस बेहतर है शेर को सिखा दो रमे आहू फ्लाइट्स लाइक अ डियर, ताकि शेर की शेरी का फसाना भूल जाए कि शेर भी कभी कोई चीज होती थी, शेर भी कुछ करता था। सूफिये पश्मीना पोशे हाल मस्त, अजनवाए शुला कव्वाल मस्त, बर नमी साजद बा कुरान महफिलश, कुरान महफिलों से निकालो, कवालियों में मस्त करो, हाल मस्त करो, माल मस्त करो, ताकि हम कभी भी एक सही लोग ना बन सकें। रखो के नाइन टीथ लेकिन खाओ घास, यह है असल में फलसफा। तो ये असल में जब मैंने देखा तो मुझे फील हो गया कि ये अब कोई ना कोई चीज इन्होंने करनी है, और अफसोस की बात है कि जितनी मुसलमानों की आर्मी है कोई है ही कुछ नहीं, इंटरेस्ट ही नहीं है, क्या होना क्या होनी। और हद तक ये पता होना चाहिए कि बैतुल मक़दस आपका किबला है, कुरान में इसका सूरह बनी इसराइल में वाकया है, और सलाहुद्दीन अय्यूबी रहिमुल्लाह ने कैसे इसको हासिल किया, किसी को इस चीज पर कोई इंटरेस्ट नहीं रहा, तारीख भूल गए अपनी। सलाहुद्दीन अय्यूबी ने फरमाया जब मुसलमान अपने आप को सरहदों में बांट देगा तो इसकी हर सरहद जो है वो सुकड़ती जाएगी वक्त के साथ साथ, सुकड़ती जाएगी, आज सुकड़ रही है, आज हमारी वो सुप्रीम पावर है, आज टेरिटोरियल लाइंस और लाइंस ऑफ डिमार्केशन में बट गई। कलमा नबी का पड़ा, कलमा एक नबी का है लेकिन सारे टेरिटोरियल लाइंस जो है वो मुख्तलिफ हैं, तुम्हारी मेरी, मेरी तुम्हारी, तुम्हारी मेरी, मेरी तुम्हारी, यही सारी जो चीजें हैं। ईसा इब्ने मरियम जब आएंगे इंशाल्लाह तो ये सारे मामला सीधे कर देंगे। ये क्या है, बंदर बांट किया हुआ है, इतनी लालच, इतनी कमीनगी अंदर दिलों में, मुसलमान होते हो नबी ने कहा तो एक जसद हो, कहां गया वो जसद? इंसान को सोचना चाहिए, आज हम ताकत में तभी हैं अगर हम एक हैं, और यही आज कुफार हमारा फायदा उठाता है क्योंकि उसने देख लिया कि ये बट चुके हैं, इनमें वो सकत नहीं रही, इनके ये खोखले हो चुके अंदर से, दे आर गॉन फॉर गुड, they have nothing inside, no enthusiasm, no potential power within, उनको पता है इसके हम ये कुछ नहीं कर सकते। बहरहाल ये जब सारी सिचुएशंस देखें तो आप उस हदीस की तरफ जाएं जो मैं आपको अब कोट करने लगा हूं, और उसके अंदर आपको फील होगा कि there is something going on जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले हमें बता दिया था सही हदीस के अंदर। ये हदीस है, मैं आपको बता दूं, अगर आप किताब पढ़ें किताबुल मलाहिम या मलहमा, ये कहते जंग जिसमें काट गोश्त काटे जाए, मलहम, अगर आपको अगर आप लोग कहीं अरब ममालिक में रहते हो तो वहां मलहमा की किताब जो दुकान होती है तो उसे गोश्त मिलता है, मलह, उसी से वर्ड निकला मलहमा, जहां पे बहुत सारे काटा काटी हो। तो ये किताबें हैं किताबुल मलाहिम, बैटल्स, किताबुल मलाहिम,
और इसकी जो रेफरेंस नंबर है, अगर आप जाएं उसके अंदर sunnah.com के अंदर, तो 1589 है ब्रैकेट्स में, और चैप्टर है साइंस ऑफ द बैटल्स, और ये सुनन अबी दाऊद की किताब है जिसका अरबी में बाब फी अमारतिल मलाहिम, नरेटेड मुआज इब्न जबल रज़ी अल्लाह अन्हु की रवायत है कि उन्होंने फरमाया, पहले मैं इंग्लिश में पढ़ जाऊं फिर मैं इसको अरबी फिर उर्दू भी करता हूं। द प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड द फ्लरिशिंग स्टेट ऑफ यरूशलम विल बी व्हेन यथरिब इज इन रुइंस। उन्होंने कहा जब यरूशलम ऊपर चला जाएगा, जाहिर है यहूदियों की बात हो रही है ना, मुसलमान क्या ऊपर चला जाएगा तो दूसरे साल सेंस नहीं बनते, ये बात हो रही है जब यरूशलम ऊपर जाएगा जो उनका दारुल खिलाफा बन गया तो क्या होगा उस टाइम, यसरिब नीचे जाएगा, मदीना किस तरह जाएगा अल्लाह आलम, मैं इस बारे में जाना नहीं चाहता, यह हदीस मौजूद है चेक कर लें। द फ्लरिशिंग स्टेट ऑफ यरूशलम विल बी व्हेन यसरिब इज इन रुइंस, द रुइंड स्टेट ऑफ यसरिब विल बी, जब मदीना रुइन हो जाएगा तब द ग्रेट वॉर कम्स अल मलहमतुल उज़्मा, द आउटब्रेक ऑफ द ग्रेट वॉर विल बी एट द कॉन्क्वेस्ट ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपल, और उसके बाद आप कॉन्स्टेंटिनिया तुर्की की तरफ जाना शुरू हो जाओगे, एंड द कॉन्क्वेस्ट ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपल व्हेन द दज्जाल कम्स फोर्थ, और जब आप ये करोगे तो देखोगे दज्जाल आ गया, दज्जाल आ जाएगा। ही प्रॉफिट सल्लम माज़ इब्न जबल फरमा रहे हैं, स्ट्रक हिज थाई और हिज शोल्डर विद हिज हैंड एंड सेड, नबी पाक से अपने अपने जो है थाई के ऊपर ऐसे मारा और फिर अपने शोल्डर पर स्ट्रक किया और कहा दिस इज एज ट्रू, ये होके रहेगा एज यू आर हेयर ओ मुआज़, जिससे तुम मेरे सामने बैठे हो, एज यू आर सिटिंग मीनिंग मुआज़ इब्न जबल जिससे तुम्हें बैठे हो, ऐसे हूबहू ऐन अल यकीन के साथ ये सारा कुछ होगा, तुम देखना। अरबी इसकी पढ़ लें, उमरान बैत अल मक़द्दस खराब अल यसरिब व खराब अल यसरिब खुरूज अल मलहमती وخروج الملحمة فتح فتح قسطنطينية وفتح قسطنطينية خروج الدجال ثم ضرب بيده على فخذ الذي حدث أو منكبه ثم قال إن هذا له الحق يمن قاطع إن هذا لها لحق कमा अन्न का मा अन्न कहाना हुना औ कमा अन्न का कायद यानी मआज़ इब्न जबल। रेफरेंस है सुनन अबी दाऊद 4294 हदीस का रेफरेंस है और इसकी ग्रेडिंग है हसन। अब मुझे बताएं कि इस हदीस का क्या जवाब है। मैंने कभी किसी आलिम को नहीं देखा उसने ये हदीस कोट किया, मैंने बल्कि कुछ लोगों को दिखाई वो हैरान करते पता नहीं कहां से ले आया ये, ये कहीं से नहीं ले आया, ये वही है जो आपने किताबें पढ़ी हैं, उलमा ने भी पढ़ी है, मसला है कि ये आखिरी किताबें हैं, यहां तक इंटरेस्ट ही खत्म हो जाता है, मसले सारे फिकी बहसों में है, यहां तक जब बात पहुंचते वैसे ही कमर थक जाती है, तो फिर क्या होता है वो जो मसले जिनमें चार्म्स है कि फलाने को फलाने के साथ किस तरह कंपेयर करना, फलाने को फलाने के साथ, इसके बाद कोई कंसेप्ट ही नहीं रहता। तो असल में यह बात है, बात सारी यहां पर जाके प्रॉब्लम क्रिएट होती है। अगर ये हदीसें पढ़ी हो तो आपको पता हो कि यह मामला कैसे हो रहा। आप मुझे बताएं कि नबी पाक सल्लम ने यह बातें क्यों कही कि यह होगा तो वो होगा, वो होगा तो यह होगा, ये होगा तो वो होगा और एंड में यह होगा। बहरहाल यह बयान है एक आंखें खोलने का, एन आई ओपनर। अल्लाह पाक हम लोगों को समझने की भी तौफीक अता फरमाए और कम अज कम अपनी आइडियोलॉजी ठीक कर लो। इस्लाम दीन है, दीन है, दीन है, मजहब नहीं है। अपने मामला दज्जाल के फितने को समझें। नबी ने फरमाया दज्जाल आ जाएगा जब उलमा मेंबर से उसका जिक्र करना छोड़ देंगे। मुझे बताएं किस उलमा में जुमे की सलाह में जिक्र करते हैं दज्जाल का, मैंने तो कभी नहीं सुना। या फिर कौन सा जय्यद आलिम इस दौर का मीडिया में जो बहुत फेमस है उसने कभी दज्जाल का जिक्र किया, मैंने नहीं कभी सुना। बहरहाल अल्लाह पाक हमें तौफीक दे और हिकमत दे इस फितने दज्जाल अजीम को समझने की। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।